सो हे गाइस, वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। आज भी हम बहुत ही अच्छी खासी कॉमेडी लेके आए हैं जो आपको बहुत ही आनंदित, सुखंदित और खंडित, अरे बहुत मज़ा आएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को जरूर लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अरे 1 मिलियन व्यू, क्या चूतिए 1 मिनट व्यू दे दे कमाने को। ये लो चाचा, चल भोसड़ी भोसड़ी, रुक पकड़ दे, पकड़। बुरा लगता है भाई, आप लोग भी जानते हो। अब तो बहुत ही ऐसे ही बहुत मजेदार वीडियो आने वाला है, तो जल्दी से लाइक और सब्सक्राइब ठोक दो यार। अब तो ठोक ही दो, क्योंकि बहुत सारे ऐसे वीडियो बहुत सारे ऐसे लॉन्च हो गए। तो जल्दी से लाइक और सब्सक्राइब ठोक दो यार। वीडियो है, चलिए आइए शुरू करें। रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का बुक्की नहीं करने का। तेरा क्या होगा कालिया? मेरी जैसे नकल करके दिखाएगा? नहीं नहीं, भोसड़ी के तू करते रही। चलो अच्छा, एक और जानवर देखने में लगी। तालिया कैमरा देखी थे। अरे ये कौन जानवर? अरे पापा पापा, अच्छा ये देख, मलाइका देखी। अरे भाग रहे सारे। रोटी बनाते बनाते चिंगड़ी झंड बैग बहुत बड़ी। क्या रोटी होने हम फेंक पाते बिल्ला वाला सारा का भाई। चलो वाह वाह, बहुत देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। ये पंडित और धोतिया दुकान है अपनी दुआ। ये बेटा बड़ा बदतमीज है। हाँ मामा, आप ही गए भोसड़ी। कंट्रोल। तेरे वीडियो खत्म होने वाला है। दे जल्दी, भूख लगे। आई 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 शपथ दे रे। सालो निकल लो भैया, ये गड़बड़ है बाबा। इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार। मुझे नहीं पता, मुझे 2 मिलियन लाइक्स चाहिए, कैसे ना कैसे करके मुझे चाहिए। इतना झिला मैं कभी नहीं होऊंगा अपनी पूरी जिंदगी में जितना इसमें झिलाऊं। मुझे चाहिए ही चाहिए, तो लाइक मारो। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो। वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पैसों के पीछे भागना है। बाय।